दोस्तों, क्या आपको पता ढोल कैसे बनता है? चलो वीडियो में देखते हैं। सबसे पहले लकड़ी को ढोल के साइज में काट लिया जाता है। उसके बाद लकड़ी के ऊपर के परत को साफ कर लेते हैं। फिर कटे हुए लकड़ी को एक रोलिंग मशीन में लगाकर उसे ढोल की साइज आने तक लगातार छिलते हैं और फिर एक कटिंग मशीन में लगाकर अंदर की खराब लकड़ी को निकाल दिया जाता है और उसे एक हफ्ते के लिए सूखने के लिए छोड़ दिया जाता है। फिर उस पर तरह तरह की डिजाइन खोदकर पॉलिश लगाकर लास्ट में हुक लगा देते हैं और लास्ट में चमड़ी को फिट करके ढोल को तैयार किया जाता है।